Hello student, today I will explain periodic properties of element. In this series I will explain the first property, atomic radii. Atomic radii means I am showing an element, the atom of an element. In this atom, the distance from the center of the nucleus to the valence cell means, suppose I am showing sodium. Sodium has the 2-8-1 electronic configuration, means it has 1, 2 and 3. Means the distance from the center of nucleus to the valence cell is known as atomic radii of atom. It is clear? Now we will study the variation in group and period. If we move up to downward in a group like this, suppose I have taken here the first group H, Li, sodium, potassium, rubidium and cesium, francium. These are the 7 elements in this periodic, in this group. If we move from up to downward in a group, the atomic radii will also increases due to the increment of number of shell or due to the increment of atomic number. If we move left to right in a period, suppose I have taken here second group, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, 2-1, 2-2, there is the same number of shell in the period. So what is the reason that atomic radii will decrease on moving left to right in a period? This is the effect of nucleus charge. It will also known as effective nuclear charge. In effective nuclear charge, it is a variation of proton and electron. Electron are present in the cell and proton are present in the nucleus, and proton has the attraction power of electron. See, in the condition, suppose beryllium is shown like this, positive charge 1 2. Boron has 2 2, 4 electron, 2 electrons are here and 2 electrons are here. Means boron is bonded with 4 force of attraction, while in case of beryllium is bind up with the 4 force of attraction, while it has 2 3, means 5 electron in this, like this 1 2 and 3, it will bind up with the 5 forces. Which has the more force? Boron. That is the reason ki boron ke upar effective nuclear charge strong ho gaya. That's why it contain the smaller size. When we move left to right in a period, the atomic radii always decreases. Okay. Next topic is ionic radii. First of all, what is ionic radii? And before ionic radii, we will study ion. Ion, these are the charge species, and there are two type of charge, positive and negative. The positive charge species are known as cation, while the negative charge species are known as anion. These, I have explained these terms earlier. So today I will explain the ionic radii, means radii of cation with respect to their atom and radii of anion with respect to its atom. Okay, now I am taking the example like sodium and sodium positive. See, in this case 2-8-1, 3 cell are here, but in the case of sodium only 2 cell are here. Means यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, इस केस में आप बताएंगे the atomic radii of atom is greater than cation. Okay, this is the logic कि atomic radii of cation की जो atomic radii होती है वो smaller होती है उसके atom के comparison में, because there is a change in number of shell. But there are some exception case like aluminium and aluminium plus 3.
विच हैज़ ग्रेटर रेडियाई, एल्यूमिनियम हैज़ द ग्रेटर रेडियाई. हम सीधे सीधे बोल सकते हैं इट हैज़ 283 थ्री सेल इट कंटेन बट इट कंटेन ओनली टू सेल. नाउ देयर इज़ एन एक्सेप्शन केस इफ आई एम आस्किंग अबाउट एल्यूमिनियम प्लस वन एंड एल्यूमिनियम प्लस टू बिकॉज दीज बॉथ हैव इट हैज़ 282 एंड इट हैज़ 281. नाउ द क्वेश्चन अराइजिंग हियर कि दोनों में नंबर ऑफ शेल इक्वल हैं, अब हम किस बिहाफ पर बताएंगे. सी एटॉमिक रेडियाई विल स्मॉलर इन कंपैरिजन ऑफ ग्रेटर चार्ज, मतलब ए एल पी प्लस वन का एटॉमिक रेडियाई आयनिक रेडियाई ग्रेटर होगी ए एल प्लस टू के कंपैरिजन में. एंड वी विल एक्सप्लेन इट ऑन द बिहाफ ऑफ इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज. आपकी बुक में भी दिया हुआ है ये वाला टॉपिक बटे, आपकी एनसीईआरटी में भी गिवन है. इट इज़ इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज आई एम सेइंग हियर. इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज मीन्स, अब आपको कैसे समझना है, इन केस ऑफ एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम के केस में 283 देयर आर द 13 इलेक्ट्रॉन विच आर बाइंडेड विद 13 प्रोटॉन. इन केस ऑफ ए एल प्लस वन, प्लस वन मतलब एक इलेक्ट्रॉन कम हो गया है, मीन्स 12 इलेक्ट्रॉन आर बाइंडेड विद 13 इलेक्ट्रॉन. इन ए एल प्लस टू 11 इलेक्ट्रॉन आर बाइंडेड विद 13 प्रोटॉन. एंड इन ए एल प्लस थ्री चार्ज 10 इलेक्ट्रॉन्स आर बाइंडेड विद 13 प्रोटॉन. इन दीज फोर कंडीशन अगर आपसे कोई एटम और आयन के कंपैरिजन में पूछ रहा है, सो यू कैन डिफाइन ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ शेल. इट विल बी वेरी इजी कि नंबर ऑफ शेल जो आयन है उसमें घट जाता है, कम हो जाता है, रिमूव हो जाती है सेल, जबकि जो एटम है उसमें नंबर ऑफ शेल ग्रेटर होता है. बट नाउ द कंफ्यूजिंग क्वेश्चन हियर कि ए एल प्लस वन ए एल प्लस टू के केस में नंबर ऑफ शेल फिर भी इक्वल है, है ना. ए एल, ए एल प्लस वन, ए एल प्लस टू, तीन कंडीशन ऊपर वाली ऐसी हैं जिनमें नंबर ऑफ शेल इक्वल हैं, बट फिर भी एटॉमिक रेडियाई हमें यहाँ पर शो करनी है. सो वी हैव टू जस्टिफाई. सी 13 इलेक्ट्रॉन 13 प्रोटॉन को बाइंड अप किए हुए हैं, मतलब सेम चार्ज अट्रैक्ट कर रहा है इलेक्ट्रॉन को. यहाँ सेकंड केस में आप देखेंगे 12 इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर रहे हैं 13 प्रोटॉन, मतलब न्यूक्लियस के ऊपर चार्ज इंक्रीज है, सेल्स में चार्ज कम हो गया है. नेक्स्ट थर्ड कंडीशन में देखेंगे 11 इलेक्ट्रॉन आर अट्रैक्टेड थ्रू द 13 प्रोटॉन. इन द केस ऑफ फोर्थ कंडीशन 10 इलेक्ट्रॉन आर अट्रैक्टेड विथ 13 प्रोटॉन. मीन्स ड्यू टू द इंक्रीजिंग इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इट हैज़ द स्मॉलेस्ट अटोमिक रेडियाई, नीचे को अटोमिक रेडियाई हमेशा डिक्रीज होती जाएगी. इस चार कंडीशन में मैंने आपको ये एक्सप्लेन किया है. ओके, द नेक्स्ट टर्म फॉर अनायन, फॉर द केस ऑफ अनायन विद रिस्पेक्ट टू इट्स एटम, एटम और अनायन के केस में हमेशा एटम की रेडियाई ग्रेटर होती है. वॉट इज़ द रीज़न, अगर हम यहाँ पर कहें सी सी एल में हम देखें 287, ओके, और सी एल माइनस में देखें इट विल ऑल्सो कंटेन 288, मतलब दोनों में 33 सेल है. वॉट इज़ द लॉजिक, फर्स्ट वाले केस में हम देखेंगे इन केस ऑफ सी एल इट कंटेन 17 इलेक्ट्रॉन आर बाइंडेड विद 17 प्रोटॉन, बट इन द केस ऑफ सी एल नेगेटिव 18 इलेक्ट्रॉन आर बाइंडेड विद 17 इलेक्ट्रॉन. अब न्यूक्लियस के ऊपर चार्ज डिक्रीज हो गया है जिससे कि इलेक्ट्रॉन दूर रह सकते हैं, मतलब द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आर लेस, दैट मीन्स डिस्टेंस दूर ज़्यादा हो जाएगी. देयर इज अ फॉर्मूला, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑफ पार्टिकल इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द डिस्टेंस. जैसे ही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हो गया मतलब डिस्टेंस ज़्यादा हो जाएगी, मीन्स यहाँ पर सी एल नेगेटिव की रेडियाई ग्रेटर होगी विद रिस्पेक्ट टू सी एल एटम ड्यू टू डिक्रीजिंग इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज. Okay student, now your topic has been completed as now. In next video, I will explain the enthalpy concept with respect to electron gain or loss. Okay student, have a nice day.